दुनिया तक पर टॉप फाइव में देखिए टॉक्यो उलिम्पिक्स के ग्यारवे दिन भारत की महिला होकी टीम ने इतिहास रश्टिया है रानी रामपाल की स्टीम ने क्वाटर फाइनल में आकरामक तरीके से खेलते हुए आस्ट्रेलिया को एक शूनिस से हरा दिया इसी के साथ ही भारतीय महिला होकी टीम पहली बार उलिम्पिक के सेमी फाइनल में पहुँच कई है भारत की ओर से गुरुजीत कॉर ने गोल किया इससे पहले उलिम्पिक खेलों में उन्चास साल बाद भारते पुरुष होकी टीम ने शांदार प्रदर्शन करते हुए सेमी फाइनल में जगह बनाई थी जीत के हीरो रहे भारते गोल की पर पी आर्श फ्री जेश जिन्होंने चार बहतरीन बचाव किये उधार डिस्क्रस्ट्रो में कमल प्रीत उलिम्पिक में पहास प्रशने को तयार हैं शाम पांच बजे कमल प्रीत फाइनल खेलने उतरेंगी वहीं स्टार शेटलर पीवी सिंधु ने रविवार को टोक्यो उलिम्पिक में चीन की बिंग जियाओ को सीडे सेटों में हरा कर महिला बेडमिंटन सिंगल्स के मुकाबले में ब्रॉंज मेडल अपने नाम कर लिया सिंधु से पहले रियो उलिम्पिक में सिल्वर मेडल जीत चुकी हैं और इस तरीके से उलिम्पिक में दो मेडल जीतने वाली वो पहली भारत ये महिला की लाड़ी बन गई है सेंग्तुराष्ट की सुरक्षा परिश्ट की कमान आज से भारत के हाथों आ गई है भारत एक महिने तक यूएनसी के अध्यक्षता करेगा नरेंद्र रुमोदी पहले भारत ये प्रधानमंद्री होंगे जो सुरक्षा परिश्ट की मीटिंग के अध्यक्षता करेंगे दोने पकिस्तान खूद मुसीबत में फस क गया है।それでは आफ उस्था को रहे लोगों केवे अफगानस्तां के भी तर ही सूरक्षie जग्ह JAMES बनानी चाहिए ना कि विश्थापितों को पाकिस्तान में धाकेle देना चाहे क्योंकि पाकिस्तान खुद और शेर्णार्थी लेने के सिती में नहीं है। हत्या की पहली आधिकारिक पुष्टी हो गई है अफगान नाशनल डिफेंस एंड सेक्यूर्टी फोर्स के प्रवक्ता अजमल उमर शेनवारी में इंडिया टुडे को दी एक्स्क्लूसिफ इंटर्व्यू में इसकी पुष्टी की है शेनवारी ने कहा कि दानिश को पहली ज 70 नए मामले दर्च किये गए जिसकी वजह से यहां पर सख्त लाउट्टाउन लगा दिया गया है लॉगडाउन की वजह से इन इलाकों में भोजन और दूसरे सामानों की सप्लाई हो रही है टोक्य लंपिक की वजह से जापान में तेज़ी से कोरोना वारस के मामले बढ़ रहा है इससे नहीं कोविड संक्रमन हो रहा है और नहीं गंभीर साइड एफेक्ट्स हो रही है यानि भविश में अस्ट्राजेनिक और स्पुतनिक को मिलाए गई वैक्सीन लोगों को मिल सकती है यह खुला सा किया है रश्यन डारिक इंवेस्टमेंट फंड आडी आइफ कर दो झाल झाल झाल